रुको, अगर तुम अपनी वीडियो एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हो तो ये 3 फ्री साउंड इफेक्ट वेबसाइट जरूर सेव कर लो। नंबर 1, मिक्सकिट। यहाँ तुम्हें सिनेमैटिक हिट्स, वुश, ट्रांजिशंस और इम्पैक्ट साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री मिलते हैं। नंबर 2, पिक्साबे। सिर्फ साउंड इफेक्ट्स हाई नहीं, यहाँ फ्री म्यूजिक भी अवेलेबल है जो यूट्यूब वीडियोस के लिए काफी यूजफुल है। नंबर 3, फ्री साउंड। अगर तुम यूनिक और रियलिस्टिक साउंड इफेक्ट्स ढूंढ रहे हो तो ये वेबसाइट बेस्ट है। बस सर्च करो और अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाउनलोड कर लो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो और ऐसी एडिटिंग टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।